शहर से बाहर एक जर्जर गेस्ट हाउस, टूटी खिड़कियां, हिलता हुआ साइन बोर्ड, चारों तरफ सन्नाटा और हल्का हाथ में कोहरा। कैमरा, टॉर्च ऑन। गेस्ट हाउस का दरवाजा चरमराता हुआ खुलता है। दोस्तों, लोग कहते हैं कि यहाँ भूत है, लेकिन आज रात मैं यहीं रहूंगा। People say there's a Let's ghost here, expose the truth. but I'm staying here tonight. कैमरा अपने Let's आप expose ऑन the हो truth. जाता है, पंखा अचानक रुक जाता है। पुराना बैटरी तो दरवाजा फुल थी। नंबर 13, थोड़ा टेढ़ा, जैसे खून से लिखा हो। दरवाजा खुलते ही ठंडी हवा। राहुल भागकर दरवाजा खोलता है, लेकिन बाहर वही कमरा है। ये पॉसिबल नहीं है। हंसी धीमी, खतरनाक। This is impossible. राहुल आईने में देखता है। आईने में उसके पीछे कोई खड़ा है, लेकिन असल में कोई नहीं। राहुल घबराकर, कौन है वहां? आईने में रिफ्लेक्शन मुस्कुराता है। राहुल नहीं। पुराना दरवाजा नंबर 13, थोड़ा टेढ़ा, जैसे खून से लिखा हो। दरवाजा खुलते ही ठंडी हवा। इस कमरे में हर साल एक सच्चाई दफन होती रही। Possible. कैमरा जमीन पर गिरा हुआ। राहुल दीवार की तरफ देख रहा है। अगर ये वीडियो किसी को मिले तो कमरा नंबर